ये पक्षियों को वायर पे बैठने पे शॉक क्यों नहीं लगता? देखो, करंट तब ट्रैवल करता है जब वोल्टेज में डिफरेंस हो। जब V1 एंड V2 के वोल्टेज में डिफरेंस होगा तभी करंट वहां से ट्रैवल करेगा, और जब वोल्टेज में डिफरेंस नहीं होता तो करंट फ्लो नहीं करता। अगर आप ध्यान से देखो तो जो ये बर्ड है वो एक ही वायर पे बैठा होता है, तो उसके दोनों पैर सेम वोल्टेज पे होते हैं और करंट हमेशा आसान रास्ता चूज करता है। तो वो बर्ड की बॉडी से फ्लो करने से बेहतर है कि वो वायर से ही निकल जाए, क्योंकि दोनों पैरों में वोल्टेज तो सेम ही है। लेकिन अगर बर्ड ने दोनों पैर अलग अलग वायर पे रखे तो उसको शॉक लग जाएगा, बिकॉज तब वहां पे वोल्टेज डिफरेंस आ जाएगा। तो बर्ड्स कोई शॉक प्रूफ नहीं होते, बस करंट को उनकी बॉडी से फ्लो करने का मौका नहीं मिलता।